गुड मॉर्निंग एंड वेलकम बैक टू अनदर। मैं हूं गोरख, आप देख रहे हैं टुडे इज मंडे। सुबह के बज रहे हैं 10 और मैं हूं इस समय अपने घर पे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं बता दूं कि यार मैंने पिछले साल एक कैमरा परचेस किया था कैनन M50, जो उसमें जो है कि स्टार्टअप की प्रॉब्लम हो गई है। और ये है मेरा कैमरा। मैं गया था आउटडोर जब शूट के लिए, तो इसमें एक प्रॉब्लम हुई। जब मैंने इस पर बैटरी डाला तो ये ऑन नहीं हो रहा है। तो अभी जो है कि हम चलेंगे यहाँ से शाही मार्केट कैनन के जो सर्विस सेंटर है वहाँ पे, और इसके बारे में बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको मैं नॉलेज देने वाला हूँ, वारंटी से रिलेटेड है। और इसको एज अ ब्लॉग शूट करेंगे, चलेंगे आउटडोर और शाही मार्केट भी चलेंगे और बहुत सारी चीज़ें इसमें बात करेंगे। और सेकंड बात ये है कि मेरे चैनल पे जो है कि 5000 सब्सक्राइबर होने वाले हैं। तो यार नए हो, इस वीडियो को देख रहे हैं तो प्लीज़ जाके सब्सक्राइब करो। और चलो आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में, कंटिन्यू बने रहो। जैसा कि बता दूं कि मैं निकल चुका हूँ शाही मार्केट की तरफ। तो शाही मार्केट की तरफ मैं निकल चुका हूँ और अभी जो है कि हम एनी रेलवे बॉय इंटर कॉलेज है, जो कि मेरे घर के पास ही है। और अभी हम पहुंचने वाले हैं रेलवे हॉस्पिटल गेट। ट्रैफिक भाई साहब इतना ज़्यादा, वो भी गली में, कॉलोनी में इतना ज़्यादा ट्रैफिक है। बाहर की बातें छोड़ दो आप, बाकी जगह कितने ट्रैफिक है आप तो पता सकते हैं। सुबह के 10:15 हो रहे हैं और काफ़ी ट्रैफिक आपको इस गली में ही देखने को मिल रही है। तो भाई साहब अभी हम हैं हॉस्पिटल गेट से आगे निकल चुके हैं कारखाना गेट की तरफ, और धर्मशाला का ओवरब्रिज आने वाला है। तो अभी ओवरब्रिज पे पहुंच के फिर मैं आपसे बात करता हूँ कि मैटर क्या है, सारा मामला क्या है। अभी बहुत दिनों के बाद जो है कि मैं मोबाइल से शूट कर रहा हूँ, तो इसमें देख सकते हैं थोड़ा सा शेक हो रहा है, थोड़ा सा हिल रहा है बीच बीच में। लेकिन कैमरे में ये चीज़ें नहीं देखने को मिलती है, थोड़ा सा भी शेक नहीं करता है। सो गाइस, जैसे कि हम आ चुके हैं धर्मशाला ओवर ब्रिज के ऊपर, और यहाँ से अभी चल के ऊपर से सीन थोड़ा दिखाएंगे और बात करेंगे आपसे इसके बारे में डिटेल। मौसम बहुत ही अच्छा हुआ है, कभी धूप कभी छाँव वाला। अभी छाँव का मौसम है और बाइक चलाने में यार ऐसे ही मौसम में बहुत ही मज़ा आता है। और ये नज़ारा देख लो भाई ऊपर से, ये गोरखपुर रेलवे स्टेशन पूरा व्यू। सो गाइस, पता नहीं कि आवाज़ कैसी आ रही है यहाँ पे, क्योंकि अभी मैं अपने मोबाइल से जो है कि ये वीडियो शूट कर रहा हूँ और आउटडोर में हूँ। काफ़ी ट्रैफिक है यहाँ पे, तो हो सकती है कि गाड़ियों की आवाज़ के कारण हो सकता है मेरा वॉइस जो है अच्छे से आपको सुनाई ना दे रही हो, तो इसके लिए यार सॉरी। तो सबसे पहले बता दूँ कि जो मेरे कैमरे में प्रॉब्लम हुई थी, जो स्टार्टअप नहीं हो रहा था, तो मैंने कस्टमर केयर में कॉल किया था। यहाँ पर एक नंबर शो कर रहा है, आप देख सकते हैं, ये कैनन का कस्टमर केयर नंबर है। और मैंने जब यहाँ पे कॉल किया तो कोई लेडीज़ उठाई फ़ोन को और उन्होंने बताया कि विदाउट वारंटी कार्ड जो है कि आप वारंटी के लिए अप्लाई नहीं कर सकते हैं। तो मैं बोला यार ये कौन सी बात हुई, हर चीज़ ऑनलाइन हो रहा है, मोदी जी बोल रहे हैं सारे भाई हर चीज़ जो है कि आप ऑनलाइन करिए, और मेरा वारंटी कार्ड नहीं है तो आप क्यों नहीं कर सकते हो। एक्चुअली हुआ यह था कि जो मेरा वारंटी कार्ड है मैंने कहीं रख दिया था, वो ऐसी जगह रख दिया था कि वो मिल नहीं रहा था, उसका बिल भी नहीं मिल रहा था। मैंने सोचा कि ऑनलाइन मैं कंप्लेन रजिस्टर कर देता हूँ, लेकिन इनवॉइस डेट वगैरह सारा मुझे चाहिए था, जो कि जो बिल होता है उसी पे सारा डिटेल रहता है। तो बिल मेरा मिल नहीं रहा था, तो मैंने शॉपकीपर को कॉल किया, तो उसने बोला कि आप मेरी दुकान से आप ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन वो बंदा होम क्वारंटीन था, बोला कि मैं 1 वीक के बाद जो है कि फ्री होऊंगा, उसके बाद जो बिल है मैं आपको वो चीज़ें दे दूंगा। और जब मैंने शॉपकीपर से पूछा कि विदाउट वारंटी कार्ड के क्या हम अपने कैमरा को रिपेयर करा सकते हैं, तो उसने बोला कि नहीं सर, आप विदाउट वारंटी कार्ड के नहीं कर सकते। जब अपने कैमरे को सीरियल नंबर को जब मैंने कैनन के साइट पे डाला वहाँ पे वारंटी चेक करने के लिए, तो वहाँ पे दिखा रहा था कि 31 मई 2021 तक जो है कि उसका डेट है। तो अभी जो है कि आज आपको पता होगा कि अभी सितंबर चल रहा है, आज है 7 सितंबर 2020। तो अभी जो है कि बहुत सारे टाइम है मेरे पास रिपेयर कराने के लिए। लेकिन ये कौन सी बात हुई कि अगर वारंटी कार्ड नहीं है मेरे पास तो आप जो है कि रिपेयर नहीं कर सकते हो इसको, तो ये बहुत ही गलत है। तो अब एक्चुअली हुआ ये कि मेरा वारंटी कार्ड और मेरा जो बिल था वो दोनों चीज़ें मिल चुकी हैं, और अभी हम जा रहे हैं शाही मार्केट में और देखते हैं कितने दिन में जो है कि वो रिपेयर करके देते हैं। काली माता की जय हो। गोरखपुर गोलघर में ये बहुत ही फेमस मंदिर है यहाँ पे, जो काली जी का है, और यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा भीड़ होती है।
लॉकडाउन में भी ये बंद था और इसको 8 जून से जो है कि ओपन कर दिया गया है। हम आ गए हैं गोलघर चौराहे पे अभी और मुझे जानी है राइट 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 राइट। अब हम आ चुके शाही मार्केट की तरफ। यहाँ पे अभी 1-2 घंटे के बाद आपको यहाँ पे इतनी ज़्यादा ट्रैफिक मिलेगी कि आप पागल हो जाओगे। अभी लॉकडाउन की वजह से थोड़ा बहुत कम है, लेकिन अगर लॉकडाउन नहीं रहता है ना, वैसे भी लॉकडाउन अब कहाँ ही रह ही रहा है। लॉकडाउन में अगर एक सैटरडे संडे कोई बंद रहती थी तो थोड़ा सा भीड़ होता था, नहीं तो यहाँ पे बहुत ही बुरा हाल रहता है। सो गाइस, जैसा कि हम आ चुके हैं शाही मार्केट के अंदर और यहाँ पे सर्विस सेंटर पे चलते हैं और देखते हैं कि क्या क्या चीज़ें होती हैं, उसके बाद मैं आपको आगे बताता हूँ। यूनिक कंप्यूटर एंड कम्युनिकेशन। तो गाइस, जैसा कि अभी यहाँ पे कैमरा मेरा डिपॉजिट नहीं किया सर्विस सेंटर में कुछ कारणवश, तो चलते हैं घर पे और आराम से बात करते हैं, सारी डिटेल बातें बताते हैं आपको कि क्या हुआ। सो गाइस, जब मैं वहाँ गया कैनन के सर्विस सेंटर, यूनिक नाम से है और शाही मार्केट के अंदर है एकदम पीछे लास्ट में, तो वहाँ पे उनके कर्मचारी ने बोला कि यहाँ पे अभी कैमरा हम डिपॉजिट नहीं कर सकते हैं फॉर वारंटी, क्योंकि अभी जो है कि 5 मंथ पहले से जो कैमरा कस्टमर के जो डिपॉजिट है वो अभी तक रिटर्न नहीं आया है, क्योंकि यहाँ से जो लोग कोरियर करते हैं नोएडा के लिए, तो बोले या तो आप कोरियर कर दीजिए या तो 1 वीक या तो मेरे सीनियर से बात कर लीजिए। तो मैंने उनके सीनियर से बात किया तो उन्होंने बोला कि हाँ प्रॉब्लम तो है, लेकिन अब मेल वगैरह आ रहे हैं तो नेक्स्ट मंडे को जो है कि आप ले आके डिपॉजिट कर दीजिए। वैसे भी हमारे पास आप डिपॉजिट करेंगे तो मेरे पास रखा रहेगा, फिर आप सोचेंगे कि इतना दिन हो गया डिपॉजिट किए हुए अभी तक मेरा नहीं आया, तो इससे अच्छा है कि आप अपने पास ही रखिए और नेक्स्ट मंडे को ले आकर डिपॉजिट कर दीजिए इसको। तो मैं बोला ठीक है भाई, यही करते, क्या करेंगे। अब जो है विदाउट कैमरा, तो एक ब्लॉगर विदाउट कैमरा कैसे रह सकता है, आपको तो पता ही है। तो अभी जो है कि हम अपने मोबाइल से शूट कर रहे हैं, तो अभी कुछ दिन जो है कि इसी से काम चलाना पड़ेगा। तो देखिए, अब नेक्स्ट मंडे को डिपॉजिट करूंगा, फिर वो जाएगा नोएडा और उसके बाद देखते हैं कि 10 डेज़ या 15 डेज़ कितना दिन लगाते हैं, जो फिर देखिए क्या होता है आगे। तो बस यही था यार, वीडियो एक इन्फॉर्मेशन देनी थी, बिकॉज आप लोग जो है कि एक फैमिली की तरह हो। तो बस थैंक यू सो मच देखने के लिए वीडियो। ओके, और नए हो तो यार सब्सक्राइब करो, 5000 कंप्लीट होने वाले हैं। ओके, बाय बाय।